हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रभात कुमार है। मैं एक मिथिला आर्टिस्ट हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं पिक्चर, ये देखिए इस तरह से बनाया गया है। और यहाँ पर देखिए झील में सब कुछ है, जैसे कि मछली है, कछुआ है, और ये देखिए छोटा कछुआ है वो हो गया। ये देखिए बॉर्डर कितना सुंदर लग रहा है दोस्तों। ये पेड़ भी देखिए, और ये पत्ता भी बहुत अच्छा से बनाया गया है। जिस तरह से आप देख रहे हैं, ये घड़ा को भी बहुत अच्छा से बनाया गया है। और ये देखिए पत्थर को भी बहुत अच्छा से सजाया गया है। और यहाँ पर देखिए इतना प्रकार का पानी के अंदर में पाई जाती है, जैसे आप देख रहे हैं। और यहाँ पर फूल वगैरह सभी है, और पानी का पैटर्न्स भी दिया गया है। ऊपर में देखिए इस तरह से भी किया गया है। और ये देखिए कि कितना सुंदर से बनाया गया है, और इस तरह से डिज़ाइन किया गया जा रहा है, जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं। और देखिए दुपट्टा सब में भी बहुत सुंदर से डिज़ाइन किया गया है। ये देखिए दोस्तों, ये पूरा तरह से फिनिशिंग हो गया है। ये देखिए, ये हो गया कछुआ, हो गया मछली, हो गया, और ये इतना सुंदर से बनाया गया है दोस्तों। और ये देखिए सभी प्रकार का, सभी को अच्छा से रंग दिया गया है, जैसे आप देख रहे हैं। ये देखिए ये दूसरा पेंटिंग हो गया दोस्तों। ऊपर में कृष्ण जी है, घड़ा के साथ है, और नीचे में राधा माँ है, वो भी घड़ा लेके जा रही है। और ये देखिए कितना सुंदर फिनिशिंग से किया गया है इसमें। और ये देखिए ये वाला पिक्चर में देखिए बहुत सुंदर लग रहा है। बैकग्राउंड को भी बहुत सुंदर से बनाया गया है। ये हाथी हो गया, हाथी का सुर में ये है, फूल है, और नीचे में पत्थर सब है, और फिनिशिंग बहुत सुंदर से किया गया है। ये फल हो गया, ये चिड़िया हो गया, और क्या ये देखिए ऊपर से लेकर नीचे से दिखने में काफ़ी अच्छा लगा। ये देखिए ये दुर्गा माँ है, जिसको पैटर्न्स को बहुत सुंदर से बनाया गया है। ये शेर हो गया, ये कमल हो गया, और ये पानी को भी बहुत सुंदर से बनाया गया है, जैसे आप देख रहे हैं। बॉर्डर को भी बहुत सुंदर से बनाया गया है दोस्तों। और ये बाकी कुछ ये इस तरह से दिखता है, जो दिखने में काफ़ी सुंदर है। वो थोड़ा सा उल्टा पेपर हो गया था, अब सीधा कर दिया गया है, जो दिखने में काफ़ी बहुत अच्छा लगा दोस्तों। अगर मेरा वीडियो को अगर अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। अब आपका सपोर्ट की ज़रूरत है।